मौसम में ज़रा सा ढंग क्या बदला। छोटे छोटे बच्चों के माँ बाप अस्पतालों के चक्कर काटने पर मजबूर हो गए। कितनी भी एहतियात कर लें, बच्चे तो बच्चे हैं, कोई ना कोई बेएहतियाती हो ही जाती है, जिससे बच्चों को खांसी आना शुरू हो जाती है और बाद का एलर्जिक की वजह से भी खांसी शुरू हो जाती है, जो फिर एक बार लग जाए तो आसानी से जान नहीं छोड़ती। नाज़रीन, आज हम आपको बच्चों को सर्दी के मुज़र असरात और तकलीफ़ के खांसी से बचाने के 2 आसान नुस्खे बताएंगे, जो आप घर में मौजूद अशिया से बना सकते हैं और इन्हें बनाना भी बहुत आसान है और इन्हें इस्तेमाल कराना भी बहुत ही आसान है। इनको अगर आप रोज़ाना इस्तेमाल कराना शुरू कर दें तो मुझे उम्मीद है कि आपके बच्चे इंशाल्लाह पूरी सर्दियाँ सेहतमंद रह कर गुजारेंगे। तो इसके लिए पहले नंबर पर आपने 1 कप गर्म पानी लेना है और उसमें 2 से 1 चम्मच या बच्चे की उम्र के मुताबिक, अगर बच्चा 1 साल तक का है तो उसे 1 चम्मच और 2 साल तक को बच्चे को भी 1 से 1.5 चम्मच, 2 से 5 साल तक के बच्चे को 2 चम्मच शहद के 1 कप नीम गर्म पानी में और इसमें 5 कतरे कलवंजी ऑयल मिक्स करके बच्चे को थोड़ा थोड़ा करके पिलाएं, जिस तरह बच्चा चाय वगैरह पीता है, या बच्चे को चमची के साथ पिलाएं। तो ये दिन में 2 से 3 बार करें तो इंशाल्लाह आप देखेंगे कि आपके बच्चे को कितनी जल्दी इससे अफाका होता है। और दूसरे नंबर पर ये भी आपके किचन में ही नुस्खा पड़ा हुआ है। आपने करना क्या है, आधा चम्मच घी लेना है, देसी, ज़्यादा बेहतर है देसी घी ले लें। अगर देसी घी ना मिले तो फिर डालडा भी चलेगा। इसको आप हल्की आंच पर पगला लें और इसमें 2 लौंग इस घी में रख कर 1 मिनट तक इसे पकाएं। अब लौंग निकाल दें क्योंकि वो अब आपके किसी काम के नहीं, और नीम गर्म घी बच्चे को रात सोने से पहले खिला दें। इस बात का ख्याल रखें कि इसके बाद बच्चा कुछ भी ना खाए ना पिए। नाज़रीन, घी और लौंग के बेशुमार फ़वाइद हैं। घी और लौंग बच्चे को सर्दी से फौरी आराम देगा और बच्चे के जिस्म को गर्माइश पहुंचाएगा। लौंग का अर्क जिस्म के दर्द को आराम देता है और इसके अलावा बच्चा जब बेचैनी की हालत में, बुखार वगैरह की हालत में भी ये आराम देता है। खांसी की वजह से जो सीने में दर्द होती है उससे भी अफाका होगा, जबकि घी पेट के मसाइल हल करके हड्डियों को भी ताकत देगा। नाज़रीन, इस नुस्खे के रोज़ाना इस्तेमाल से गले की खराश, नज़ला, ज़ुकाम, खुश्क और बलगम वाली खांसी में भी आराम मिलेगा आपके बच्चे को। और इसके अलावा इस नुस्खे को बड़े भी आजमा सकते हैं, घी और लौंग वाले को, जबकि जो पहला नुस्खा है वो बच्चों के लिए अगर उसे बड़े इस्तेमाल करेंगे तो कम से कम 2 चम्मच उसमें शहद के और 8 से 10 कतरे कलवंजी के। अगर बड़ों ने पहले वाला नुस्खा इस्तेमाल करना है, ये वाला भी बड़े इस्तेमाल कर सकते हैं। तो इंशाल्लाह इससे आपके बच्चे सर्दियां आसानी से सेहतमंद रहकर गुजारेंगे। अगर आपको हमारी वीडियो अच्छी लगे तो हमारा चैनल ज़रूर सब्सक्राइब करें
और इसे रफ़ाए अम्मा के लिए शेयर कीजिए, हो सकता है किसी का भला हो जाए।